big round of applause. Next, Sapna. Lugran Rana. Jishpa S. Nair, Master of Arts, Political Science. Best. That is what the country demands. You are the guiding force of the country. You have to contribute the way your parent of your country does expect from you. Till date, you have been getting everything from your family, your parents, either financial help or love or any sort of thing you are getting from your parents, education you are getting from your teachers, learned teachers. But it's the time for you to contribute for the society, for the country. Now is the time for you. So you'll have to fight. You'll have to fight for the cause of the society, for the cause of the country. That is what the country... Society needs every one of you. All your energy, passion and talent. You are the one who will change the way of thinking of our society and motivate them to walk on the path of success. Think positive, work constructive, and I'm sure you will achieve all the goals of your life. To those of you who will be the future educators, the future is quite literally in your hands. We will be counting on you to develop the future scientists, engineers, economists, lawyers, writers, artists, entrepreneurs, policymakers, and politicians which we need. Nelson Mandela famously said, education is the most powerful weapon. Four students are going to be awarded PhD degree. The most important thing is that out of four, three are women. This is just the beginning. This is just the beginning. In the next convocation, this figure is going to be in double digits. Honorable Deputy Commissioner, sir, and Chancellor, sir, last year we had set several goals to take forward the vision and growth of the Arunachal University of Studies. We have attained some of those goals, and we remain committed to our steadfast work to achieve the rest in due course. The year... सबसे पहले आपको बहुत बहुत बधाई जो ये जर्नी आपका जो गोल्ड मेडलिस्ट आज अरुणाचल यूनिवर्सिटी ऑफ स्टडी से मिला है तो किस किस को श्रेय देना चाहोगे आप और आपका जर्नी कैसा रहा है यहाँ तक जो कि और आगे यूथ को क्या आप मैसेज संदेश देना चाहोगे हाँ ये संदेश देना चाहूँगी कि फर्स्ट ऑफ ऑल मैं ये यूनिवर्सिटी को मैं धन्यवाद देना चाहूँगी और इसके बाद मुझे यहाँ तक मतलब एक गोल्ड मेडलिस्ट तक लाने के लिए और मैं वही मतलब खुद को मतलब प्राउड करती हूँ और ये यूनिवर्सिटी के लिए भी मैं शुक्रिया अदा कर रही हूँ वही कहना चाहूँगी जय हिंद और मैं और जितना भी हाँ यहाँ में स्टूडेंट है जिससे हम लोग का भी पोस्ट ग्रेजुएशन हो गया तो जितने भी हैं यहाँ में और मैं वही बोलना चाहूँगी कि आप लोग भी मतलब एक अच्छे से मतलब एक रेगुलरली मतलब कॉलेज में मतलब ना सिंसियरली होना चाहिए ताकि हम लोग एक गोल्ड मेडलिस्ट वही है और लास्ट में ये कहना चाहूँगी मैं अपने पेरेंट्स को जो कि मैं बहुत थैंकफुल हूँ कि मुझे मतलब दे नेवर स्टॉप मी टू फ्लाई तो वही है तो कैसे लग कैसे अनुभव कर रहे हैं आप I'm feeling so good. It's been a nice experience studying here, so I must suggest everyone to study here. I guess it's in a best institute nearby, I mean in Northeast. So yeah, you can go for it. Thank you. तो ये किस किस को श्रेय देना चाहोगे आप ये जो आपका जर्नी रहा गोल्ड मेडलिस्ट जो आज आपको मिला है तो किस किस को श्रेय देना चाहोगे आप
मैं बेसिकली मैं अपने पेरेंट्स को एंड टीचर्स जिन्होंने हमारे लिए इतना मेहनत किया और हम लोगों को इस मुकाम पे पहुंचाया, दे आर रियली टू गुड जो हमारे साथ बहुत ज़्यादा मेहनत करते हैं हमें आगे बढ़ाने के लिए. तो थैंक यू टू ऑल द फैकल्टीज़ एंड अरुणाचल यूनिवर्सिटी ऑफ स्टडीज एंड माई पेरेंट्स टू. आपका नाम और कहाँ से रहने वाला? मैं सपना देंकड़ा, बेसिकली साउथ इंडियन हूँ तो यहाँ पर अरुणाचल देवमाली से हूँ. अरुणाचल कैसा रहा? अरुणाचल मेरा फेवरेट है, मैं यहाँ पर सालों से रहती हूँ तो मुझे यहाँ का वातावरण बहुत पसंद है. थैंक यू सर बहुत बहुत बधाई सर. ये 7 सालों में ये 4th कॉन्वोकेशन है अरुणाचल यूनिवर्सिटी स्टडी का नामसाई में, जो कि बहुत ही शिक्षा के क्षेत्र में बहुत ही आगे बढ़ रहा है. एक एजुकेशनल हब ये पूरे नॉर्थ ईस्ट में कहा जाएगा. तो आज का जो कि कॉन्वोकेशन में ये 7 ईयर्स में क्या क्या अचीवमेंट हुआ है आपका जो? अरुणाचल यूनिवर्सिटी ऑफ स्टडीज़ की जो फाउंडेशन है वो बहुत माइक्रो लेवल से हमने शुरू करी थी और आज 7 साल का ये अचीवमेंट है कि आज हमारे पास हर संकाय में बहुत सारे यूनिवर्सिटी के पास अप्रूवल्स हैं और हमारी यूनिवर्सिटी जो है वो फार्मेसी काउंसिल ऑफ इंडिया, वो रिहैबिलिटेशन काउंसिल ऑफ इंडिया, वो नेशनल काउंसिल फॉर टीचर्स एजुकेशन, बहुत सारी ऐसी संस्थाएं हैं जिससे हमें एफिलिएशन है और यूनिवर्सिटी अपने पथ पर अग्रसर है और मैं ये आशा करता हूं कि आने वाले समय में यूनिवर्सिटी पूरे नॉर्थ ईस्ट की नहीं बल्कि पूरे हिंदुस्तान में भी हमारे बच्चे हमारा नाम रोशन करेंगे और मैं अपने बच्चों को बधाई देना चाहता हूं. आज हमारी 4th कॉन्वोकेशन है और 4th बैच आज हमारे यहां से पास हुआ है और सबसे बड़े अचीवमेंट्स ये हैं कि आज कुछ नई फैकल्टीज़ ऐसी हैं जहां से हमारे बच्चे जो हमारे स्टूडेंट्स हैं उन्होंने पास किया है. आज हमारे एमएड के स्टूडेंट्स को भी डिग्री दी गई है और जैसा कि मैं बताना चाहूँगा कि अरुणाचल यूनिवर्सिटी ऑफ स्टडीज़ एक ऐसा इंस्टीट्यूशन है जहाँ पर ये एक उन अकेला इंस्टीट्यूशन है जो एमएड की उपाधि प्रदान करता है जो कि स्पेशल एजुकेशन और एजुकेशन दोनों में उपलब्ध है. एजुकेशन है अरुणाचल यूनिवर्सिटी ऑफ स्टडी का जो आज यहाँ पर हुआ है तो कितना अवार्डी है सर, उसको सर बताइए. मुझे लगता है हम लोगों ने 700 से कुछ ज़्यादा अवार्ड आज यहाँ पर दिया है और सबसे स्पेशल फीचर इस कॉन्वोकेशन का है कि आज यहाँ पर यूनिवर्सिटी का पहला PhD डिग्री अवार्ड किया गया है. ये यूनिवर्सिटी का 7th ईयर चल रहा है तो 7th ईयर में PhD यूनिवर्सिटी कराने लगी है तो रिसर्च के लिए बड़ा अच्छा सिम्टम है. आई एम हैप्पी कि आज ये फंक्शन बहुत अच्छे से यहाँ पर हो गया और सब बच्चों ने बहुत इसे एंजॉय किया. तो 7 सालों में सर यूनिवर्सिटी का जो क्या क्या अचीवमेंट हुआ है? यूनिवर्सिटी के बहुत सारे अचीवमेंट हो गए हैं. अगर आप इन टर्म्स ऑफ नंबर ऑफ़ स्टूडेंट्स देखेंगे तो यूनिवर्सिटी अरुणाचल प्रदेश का नंबर 1 इंस्टीट्यूशन है. इसके अलावा यूनिवर्सिटी में फैकल्टी ऑफ फार्मेसी, नर्सिंग, पैरामेडिकल साइंसेस, लीगल स्टडीज़, एग्रीकल्चर, आर्ट्स, सोशल साइंस, कॉमर्स, मैनेजमेंट, स्किल डेवलपमेंट, इस तरीके के बहुत सारे प्रोग्राम यूनिवर्सिटी में अब चल रहे हैं. यूनिवर्सिटी का जो फैकल्टी ऑफ एजुकेशन, स्पेशल एजुकेशन एंड स्पोर्ट्स है ये अरुणाचल प्रदेश का एक बिल्कुल डिस्टिंग्विश काइंड ऑफ फैकल्टी है. इस फैकल्टी में यूनिवर्सिटी ऑल ओवर इंडिया पूरे नॉर्थ ईस्टर्न का एमएड स्पेशल चलाने वाला नॉर्थ ईस्ट में एक ही इंस्टीट्यूशन है. और कितना सर गोल्ड मेडलिस्ट है? इस बार जो जानकारी मुझे है उसके हिसाब से मुझे लगता है यहाँ पर टोटल 28 गोल्ड मेडल्स दिए गए हैं. गोल्ड मेडल के लिए यूनिवर्सिटी का कंडीशन है कि बच्चा कम से कम डिस्टिंक्शन क्लास में पास हो, सारे एग्जामिनेशन उसने फर्स्ट अटैम्प्ट में दिए हों और अपनी क्लास का अनडिस्प्यूटेडली टॉपर हो CGPA पैटर्न पर.